subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल जीवन जीने की कला में। आइए आज के इस एपिसोड के माध्यम से हम सभी जानते हैं, अगर आपको बहुत ज़्यादा डकारें आती हैं तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है, क्योंकि ये स्वास्थ्य में एक भारी गड़बड़ी का संकेत हो सकता है। खाना खाने के बाद डकार आने को अक्सर खाना सही से पच जाने की निशानी माना जाता है, लेकिन बार बार डकार किसी स्वास्थ्य समस्या का भी संकेत हो सकता है। जब बार बार डकार आए तो क्या करें और क्या नहीं, आज हम इसी बारे में जानते हैं। बार बार डकार आना सेहत की दृष्टि से सही नहीं माना जाता है, क्योंकि कई बार इस तरह की डकार आना किसी बीमारी की आशंका भी हो सकती है। इससे एसिड रिफ्लेक्स, एसिडिटी और कई गंभीर समस्याएं आपको हो सकती हैं। इसलिए डकार को भी आप सामान्य नहीं समझें और ध्यान दें कि डकार क्या संकेत दे रही है आपकी बॉडी के लिए। सबसे पहले तो समझते हैं कि डकार क्यों आती है। जब इकट्ठी वायु पेट से भोजन नली में आती है तो एक तरह का कंपन करने लगती है, जो गले और मुंह से बाहर निकलने पर आवाज करती है। अगर पेट की वायु बाहर निकलने पर कंपन न करे तो आवाज नहीं होती है। इसके कारण बहुत सारे हैं। कुछ लोगों को पेट में अल्सर होने के कारण भी बार बार डकार आती है। ऐसी स्थिति में आपको सीने में जलन महसूस हो सकती है। छोटी आंत में बैक्टीरिया के बढ़ने से भी लगातार डकार आने की समस्या शुरू हो जाती है। बैक्टीरिया होने से ड्यूडेनम यानी कि छोटी आंत का हिस्सा भी प्रभावित होता है, जिससे लगातार डकार आने की समस्या शुरू हो सकती है। ऐसे में डॉक्टर से अपने पेट की जांच समय समय पर अवश्य करवाते रहें। कुछ लोग खाना जल्दी जल्दी खाते हैं या फिर बड़े बड़े निवाले खाते हैं। इसका सीधा असर आपके पाचन तंत्र पर पड़ता है। खाते समय या जम्हाई लेते समय जब आप मुंह खोलते हैं तो हवा पेट में चली जाती है। कई बार इस कारण से भी डकार आती है। खराब पेट की समस्या होने पर पेट में गैस बनती है। ऐसा पाचन क्रिया में सहयोग करने वाली पेट में मौजूद बैक्टीरिया के संतुलन बिगड़ने के कारण होता है। पेट खाली होने के कारण पेट की खाली जगह में हवा भर जाती है। यह हवा डकार के जरिए बाहर निकलने की कोशिश करती है। कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, जंक फूड, गोभी, मटर, दालें जैसे कई फूड्स पेट में गैस बनाते हैं। इन्हें खाने पीने के बाद भी आपको ज़्यादा डकार आने की समस्या हो सकती है। स्मोकिंग करने वाले सिगरेट के धुएं के साथ ढेर सारी हवा अंदर खींचते हैं। यह हवा डकार के जरिए बाहर निकलती है। कई बार तनाव के कारण कुछ लोग ओवर ईटिंग कर लेते हैं, जिसकी वजह से बार बार डकार आती है। तो किन बातों का ध्यान रखें अगर आपको इससे बचना है, तो अब ये जान लेते हैं। मुंह बंद करके भोजन चबाएं और खाते समय बातें न करें। पानी, चाय, अन्य कार्बोनेटेड पेय न पिएं। कार्बोनेटेड पेयों में कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। यदि आपको कार्बोनेटेड पेय पीने ही हैं तो इन्हें छोटी छोटी चुस्कियां लेते हुए ही पिएं। अपने आहार में गैस बनाने वाले भोजन कम से कम शामिल करें, जैसे कि बीन्स, दालें, ब्रोकली, बंद गोभी, पत्ता गोभी, फूल गोभी, सलाद, प्याज, चॉकलेट, सेब, आड़ू, नाशपाती, ये सभी गैस बनाने वाले खाद्य पदार्थ हैं, इसलिए इनका सेवन कम मात्रा में करना चाहिए। इनसे पाचन के दौरान गैस बनती है, जिसके कारण आपको डकारें आती हैं। सब्जियों को उबालने के स्थान पर भाप में पकाएं। इससे पाचन में सहयोग करने वाले सब्जी के प्राकृतिक एंजाइम्स सुरक्षित रहेंगे। खाना खाने से पहले अदरक का पाउडर या मिश्रण या अदरक का एक छोटा टुकड़ा चबा करके डकार को रोका जा सकता है। आप इसके लिए अदरक और शहद की चाय भी पी सकते हैं। एक गिलास में नींबू पानी तथा बेक्ड सोडा मिला करके पिएं। इससे आपको डकार से तुरंत राहत मिलेगी। इससे पाचन में भी सहायता मिलती है। पपीते का इस्तेमाल करके भी डकार की समस्या को रोका जा सकता है। पपीते को अपने दैनिक आहार का हिस्सा बनाएं। भोजन में एक कटोरी दही खाना एक सामान्य और प्राचीन भारतीय परंपरा है। इसका कारण यह है कि दही भोजन के पाचन में सहायक होता है। इसमें मौजूद बैक्टीरिया पेट तथा आंतों से जुड़ी सभी समस्याओं को दूर कर देते हैं। इसकी जगह आप विकल्प के रूप में छाछ या लस्सी का भी उपयोग कर सकते हैं। वो भी आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। खास करके गर्मियों के दिनों में तो दोपहर में छाछ अवश्य पीना चाहिए, क्योंकि छाछ पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। खास करके ये जो समय चल रहा है गर्मियों का, इसमें तो ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए, जो कि
आप सभी को सेहतमंद रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इस पर ध्यान दें। दिखती तो छोटी सी बात है डकार, लेकिन सेहत से संबंधित ये आपको इंडिकेशन देती है। बहुत ज़्यादा डकार आती है तो कि पेट में आपके गैस बन रहा है, और गैस जो है वो आप जानते हैं कि एसिडिटी 100 तरह के वात रोगों का कारण बनती है आपके शरीर में। तो ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए। अब जाते जाते आपके मन में कोई भी सवाल है स्वास्थ्य संबंधी, आपकी अपनी कोई भी समस्या है तो वो लिख भेजें, हम उन टॉपिक्स पर भी आपके लिए वीडियोज अवश्य बनाएंगे। मिलते हैं आप सभी से अब नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्त।